क्या नाम है आपका? My name is Bibi Riba. कहाँ से आई हैं आप? मैं तो लिकावाली से आई हूँ, अरुणाचल प्रदेश। बिकलो तका मैं आरु तो काम नंदुन तका मैं कुमदाग नाई मोचिन अल्ले इलांग मावे इजाम अल्ले अल्लू को लेगुए चिन अल्लू को सारो आन में 100% अल्लू को मैं तका मैं मेंके निताना तका। हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज मैं गुवाहाटी पेन अवे सेंटर से, मेरे पास एक पेशेंट आई थी काफ़ी दूर दूसरे स्टेट से कुछ दिनों पहले, और आज ये जाने के लिए तैयार है, तो इनका हम एक वीडियो शूट कर रहे हैं। सो नमस्ते। नमस्ते। क्या अरुणाचल जी प्रदेश? हाँ। आप हाउस वाइफ है या वर्किंग लेडी है? मैं सर ये नौकरी करती हूँ पावर डिपार्टमेंट में। और पावर डिपार्टमेंट में जॉब है आपका? जी जी। तो यहाँ किस कारण, किस प्रॉब्लम की वजह से आपको आना पड़ा? यहाँ पे मेरा कमर दर्द और चलने नहीं सक रहा था, तो हाथ बाजू भी दर्द था और ये पाँव भी बहुत पेन होते रहता था। तो यहाँ पे आके बहुत इम्प्रूव हो गया, अच्छा लगा। पहले से खुश हैं आप? पहले से खुश है, किंतु आधे समय चलने नहीं सक रहा था, अभी चल सक रहा है। 100 में कितना अच्छा आप बोल सकती हैं खुद को अभी? 100 में तो हालत ही ठीक हो गया, लेकिन थोड़ा सा बाजू थोड़ा हल्का हल्का सा मामूली सा दर्द हो रहा है। तो आज का सेशन फिर स्टार्ट करते हैं। आइए, लेट जाइए। यहाँ से ऐसे दो पाँव नीचे करके पहले घूमना है। पहले घूमना है, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं। पैर उठा दीजिए, पहले घूम जाइए एक साइड। ये साइड में ना? हाँ, करवट लीजिए और पूरा घूमिए, पूरा घूमिए। अब दोनों पैर नीचे। हाँ, सीधा बैठना है। अब आपको चल के देखना है कैसे लग रहा है आपको। वॉक कीजिए। अच्छा हो गया, पहले से ठीक हो गया। पहले से ठीक हो गया 100%। अलेपा अलेपा। ठीक है। अरुणाचल हो के यदिगो अच्छा बुरा का दे तका में हो सारे हो आत काई सारे वे अलग अलग अच्छम चिम मोदो हो के हो ही अदक ब ट्रीटमेंट दो ही बिकलो तका में आरु तो काम न न तका में कुमदाग नाई मोचिन अल्ले इलांग मावे इजाम अल्ले अल्लू को लेगुए चिन अल्लू को सारे हो आन में 100% अल्लू को न तका में मेंके निताना तका में अलग अलग अच्छा रिपोर्ट लो अच्छा तका में आत काम न तका में कुमदाग ना